आज पूरे 2 महीने बाद मैंने शादी के गिफ्ट अनबॉक्स किए और मेरे साथ हो गया कुछ ऐसा जो मैंने सोचा नहीं था। तो सुबह की शुरुआत होती है मॉर्निंग वॉक के साथ। ताजी हवा और चिड़ियों की चिड़चिड़ाहट के बीच वॉक करने का अलग ही मजा है। और आज मैंने अपनी शादी के कुछ गिफ्ट अनबॉक्स किए। अनबॉक्सिंग करते हुए ऐसा लग रहा था जैसे शादी की यादें ही ताजा हो गई। इसमें एक मिक्सी और कुछ बाउल थे। जैसे सबको पता था मैं शादी के बाद किचन में ही रहने वाली हूँ। और आज मैं इतना थक गई थी कि दोपहर में मैंने सिर्फ खिचड़ी बनाई और वो इतनी टेस्टी बनी थी कि पूरा बर्तन ही साफ हो गया। और शाम को मैं सासू माँ के साथ मार्केट गई। वहाँ हमने तरह तरह की सब्जियां खरीदी और फिर सासू माँ ने मुझे लाल लाल चूड़ियां पहनाई।